मैं विकास कुशवाहा गोपालगंज बिहार का निवासी हूँ। मैंने PJ7 टच इंस्टीट्यूट से ऑनलाइन क्लास किया, जिससे मुझको बेसिक से लेकर एडवांस तक का नॉलेज बहुत अच्छे तरीके से हुआ। और सबसे अच्छा जो हमारे गुरुजी पार्थ सर का समझाने का तरीका, हर टॉपिक और हर सेक्शन को बेहतर तरीके से विस्तार तरीके से समझाना, जिससे मुझे अलग ही कॉन्फिडेंस मिला और मैं बेहतर तरीके से काम कर पा रहा हूँ। मुझे बहुत खुशी हुई सर के पास क्लास करके।